हेलो गाइस, स्वागत है आप सबका एक और परफॉर्मेंस टेस्ट वीडियो में। अभी मजा आएगा ना भिड़ो। तो आज भी अपने पास है डलकेट A50X। इनका फिर से प्रमोशन हो जा रहा है, कोई दिक्कत नहीं। तो गाइस अभी जो है मतलब आज की वीडियो में डलकेट के साथ ये दो जो अपने पास 10 इंची का ख़तरनाक वाला बूफर है, इनका साउंड टेस्ट करने वाला हूँ। तो अभी बहुत सारे लोग कहेंगे कि इसमें क्या ही है, जो 44-40 होता है वो 10 इंची को आराम से चला देता है। तो मेरे भाई ऐसा बिल्कुल नहीं है। ये जो आप सामने देख रहे हो ये कोई आपके हल्के बूफर्स नहीं है जो आपको मार्केट में मिलता है, जिसमें कि आपका 90-70 का मैग्नेट और 1.5 इंची से भी कम का वॉइस कॉइल लगा हुआ है। तो ये वैसा नहीं है। ये जो है 10 इंची के अंदर में मॉन्स्टर है, एक तरह से आप बोल सकते हो। तो ये वैसा हल्के बूफर्स नहीं है। इसमें इन दोनों में जो है आपको 140 का मैग्नेट मिल जाता है। तो यहाँ पे ज़्यादा कुछ बोलूँगा नहीं, क्योंकि वीडियो बना रखा है, अनबॉक्सिंग रिव्यू सब कुछ वहाँ पे। तो आप जाके देख लो, सब कुछ बताया सब कुछ बोला हुआ है मैंने वीडियो में। तो यहाँ पे सिर्फ जो है मैं देखना चाहता हूँ कि डलकेट जो है कैसा परफॉर्म करती है, कैसे इन दोनों को चलाती है। अभी चलाने की बात आ ही गई तो एक बात मैं क्लियर कर देता हूँ। चलाने को अगर 18 इंची का लगा दोगे, जो डीजे में यूज़ होता है 18 इंची 5 इंची वॉइस कॉइल वाला, उनको भी बजा देगा, कोई दिक्कत नहीं, साउंड उसमें से भी निकलेगा। लेकिन यहाँ पे मैं जो टेस्ट करने वाला हूँ वो है क्वालिटी को लेकर के, कि कहाँ तक जो है ये इसको क्वालिटी के साथ बजा पाती है, वो देखना ज़्यादा ज़रूरी है, ना कि शोर शराबा। तो वो तो भाई कोई सा भी एम्पलीफायर लगा लो वो शोर करता ही है। लेकिन हम बात करते हैं क्वालिटी के, परफॉर्मेंस के, कि क्वालिटी कहाँ तक जो है इन दोनों को डलकेट A50X क्वालिटी के साथ इन दोनों को चला पाता है। ये है मेन कॉन्सेप्ट इस वीडियो का। और यहाँ पे जो है एक बहुत ही महत्वपूर्ण बात, तो एक भाई जो है बहुत ज़्यादा परेशान हो रखा है कि यार इसके अंदर क्या लगा हुआ है। भाई ने बहुत ज़्यादा कमेंट किया हुआ है मुझे कि भाई इसके अंदर क्या लगा हुआ है। तो आज इस बात का मैं रिवील करता हूँ आप सबके सामने। तो मेरे भाई इसके अंदर भी यही वाला मॉन्स्टर लगा हुआ है। तो आप समझ सकते हो परफॉर्मेंस किस लेवल का देने वाला है ये वाला सिंगल टॉप। तो अगर आपको लेना है 10 इंची का सिंगल टॉप तो इसका वीडियो चैनल पे है, उसके डिस्क्रिप्शन में जाओ, अमेज़ॉन का लिंक दिया हुआ है, पट्ट से बाई कर लो, कोई दिक्कत नहीं, क्वालिटी की गारंटी मैं लेता हूँ। ठीक, तो चलिए शुरू करते हैं। डलकेट A50X। वैसे गाइस इसने 12 इंची सब बूफर को भी बजा दिया था, लेकिन बात वो नहीं है। बात है यहाँ पे परफॉर्मेंस की, बात है यहाँ पे क्वालिटी की, कि क्वालिटी जो है कहाँ तक जाके ख़त्म होती है। बजाने को तो 18 इंची भी लगाओगे तो उसमें से भी साउंड निकलेगा, लेकिन मुद्दा ये है कि परफॉर्मेंस क्या रहेगा, क्वालिटी क्या रहेगा, वो है। तो मैं जो है पहले नॉन कॉपीराइट सॉन्ग लगा ही लेता हूँ। तो गाइस अभी करेंगे पहला, मतलब इसका साउंड ऑन।
freeze, music please. तो गाइस अभी बात करते हैं परफॉर्मेंस की और क्वालिटी की। तो पहली बात कि ये एम्पलीफायर इतने हैवी बूफर्स के लिए नहीं है। तो अगर मैं क्वालिटी की बात करूं तो क्वालिटी यहाँ तक सही रहती है। ये 30% पे वॉल्यूम खुल चुका है हमारा। बेस भी यहाँ तक ही रहेगा 30%, 25%। इस सेटिंग पे जो है आपको एक स्टेबल साउंड क्वालिटी मिलती है दोनों चैनल्स पे। और ट्रैवल की बात करें तो ट्रैवल की कोई दिक्कत नहीं, इसको पूरा भी खोल लोगे तब भी कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। तो इससे कोई मतलब नहीं है, मतलब है इन दोनों से। तो यहाँ तक जो है आपको एक अच्छा क्वालिटी, एक साउंड में जो स्टेबिलिटी होती है, डिस्टॉर्शन जो है वो बहुत ही कम रहती है इस सेटिंग पे। तो ये सेटिंग रख के आप जो है इन दोनों को बजा सकते हो, आप इन पे गाने सुन सकते हो। लेकिन दिक्कत आती है कहाँ पे? दिक्कत आती है जब आप इस लिमिट को क्रॉस करते हो। मतलब कि आपने अगर यहाँ तक खोल दिया तो फिर आपके साउंड में जो है बहुत ज़्यादा डिस्टॉर्शन आ जाता है। कहने का मतलब है कि आपकी जो आवाज़ है वो फटने लगती है। लेकिन अगर इससे ऊपर भी हमें बजाना होगा, मतलब कि 70-80% पे, तो तभी जो है अपने को जो बेस है उसको 0 करना पड़ेगा। तभी जो है वो 70 या 80% पे आपको एक स्टेबल साउंड क्वालिटी दे पाएगी ये वाला एम्पलीफायर। तो गाइस अगर हमें इन दोनों को इस एम्पलीफायर पे चलाना है तो जैसा मैंने आपको सेटिंग बताया 30% का, तो उस सेटिंग पे जो है चलाने से जो है हमें एक अच्छी क्वालिटी मिल सकती है कम डिस्टॉर्शन के साथ। तो गाइस यही था आज का वीडियो। अगर अच्छा लगा है तो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। मैं मिलता हूँ किसी और नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।